शुरू करिए, शुरू हो गया। सभी यात्रियों को सूचित किया जाता है कि रेल में यात्रा करते समय किसी भी सुरक्षा सहायता के लिए 182 पर आप लोग कॉल कीजिए, आपको हर तरह का हेल्प मिलेगा। अगर कोई आपके साथ अभद्र व्यवहार करता है यात्रा के दौरान, आपके फैमिली के साथ मिसबिहेव करता है, आपके लगेज को लेकर छीनाछानी करता है या किसी भी सुरक्षा संबंधी सहायता के लिए आप लोग 182 पर कॉल कीजिए। 182 टोल फ्री नंबर है, जिसमें आपका कोई पैसा भी नहीं लगेगा। और अगर आप रनिंग में भी हैं, आप लोकेशन बताइए कि हम स्टेशन पे हैं, उसके अगले स्टेशन में आरपीएफ आके आपको अटेंड करेगा, आपका सहायता किया जाएगा। दूसरा, सकल যাত্রী के अनुरोध করা যাচ্ছে যে রেল যাত্রা করার সময় সিটকে দখল করবেন না, নিজের সিটে এসে বসুন, পাশের সিটকে দখল করবেন না, রুমাল পেপার ব্যাগ রেখে সিটকে অনঅথরাইজ ক্যাপচার করবেন না যে আমি বসবো, আমার বন্ধু বসবে বা আমরা ডেলি প্যাসেঞ্জার, সেই যাত্রীকে কোনো সেরকম সমস্যা করবেন না। এরকম করলে এটা রেল অ্যাক্ট 155 এর তহত এটা দণ্ডনীয় অপরাধ, আপনাকে ফাইন হতে পারে, সাজা হতে পারে। सफल यात्रा करूँ, सुखद यात्रा करूँ। सभी यात्रियों को सूचित किया जाता है कि रेल में यात्रा करते समय सीट को अनऑथराइज कैप्चर मत कीजिए, रुमाल रखकर, पेपर रखकर, बैग रखकर सह यात्री को परेशानी मत कीजिए। पहले आइए, बैठिए, सीट पर आइए, सफल सुखद यात्रा कीजिए। ऐसा करने पर अगर आप पाए जाते हैं तो ये चीज रेल अगर जो पैसेंजर আপনার অসুবিধা করছে তো আপনি ফোন করুন 182 নম্বর, সঙ্গে সঙ্গে অ্যারেস্ট হবে। धन्यवाद।